हर बदलता मौसम और बढ़ता पॉल्यूशन लाता है अपने साथ बहुत सी एलर्जिकल प्रॉब्लम्स को, और ऐसी प्रॉब्लम्स के लिए आपको यूज करने चाहिए नेचुरल और आयुर्वेदिक प्रोडक्ट्स जो सेफ भी होते हैं और आपको अच्छे रिजल्ट्स भी देते हैं। जैसे कि अब देखा जा रहा है कि हर घर में किसी न किसी को खांसी, जुकाम, स्किन या फूड एलर्जीज होते रहते हैं। तो इसके लिए आपको यूज करना है सिर्फ ये प्रोडक्ट आरोग्यम का एलर्जी रक्षक घी, जिसकी 2 ड्रॉप सुबह उठकर नाक में डालना है और साथ में 1 स्पून एलर्जी रक्षक प्राश का लेना है। और इसको रेगुलर लेने से आपकी इम्यूनिटी भी बूस्ट होती है और आप एलर्जीज से भी प्रोटेक्ट रहते हैं। इस प्रोडक्ट को ऑर्डर करने के लिए गूगल पर टाइप करें allergyrakshak.com।